औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीका लक। In the name of Allah, the most beneficent and merciful. I am at your service. Oh Allah, I am at your service. You have no partner, I am at your service. Praise and blessing belong to you, and the kingdom you have no partner. हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तवाफ करने वाला जब भी कोई कदम रखता या उठाता है तो अल्लाह जवजल इसके एवज उसका एक गुनाह मिटा देता है और उसके लिए एक नेकी लिखता है। जाहिद मिर्जा, बका न्यूज, कराची।